क्या आप जानते हैं कि शेर की मौसी यानी बिल्ली को अल्लाह ने क्यों और कब पैदा किया? तो यारो, जब नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर एक विशाल कश्ती बना रहे थे और जब ये कश्ती बनकर तैयार हो गई थी तो उसके बाद अल्लाह का हुक्म आया कि हर एक जानवर का एक जोड़ा कश्ती में सवार कर लो। नूह अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल वैसा ही किया, जिसके बाद तूफान नूह आया और कश्ती पानी पर तैरने लग गई। यारो, जब सारे जानवर कश्ती में सवार हो रहे थे तो उसमें चूहों का एक जोड़ा भी शामिल था, मगर जैसे जैसे दिन गुजरे तो इन चूहों की संतान कश्ती पर बढ़ती चली गई और फिर इन बहुत सारे चूहों ने कश्ती पर मौजूद खाने पीने का सामान और भी बहुत सारी चीजों को खराब करना शुरू कर दिया। नूह अलैहिस्सलाम ने जब इन चूहों से परेशान होकर अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह का हुक्म आया कि शेर के बदन पर हाथ फेरो। और यारो, ऐसा करते ही शेर को एक जोरदार छींक आई, जिससे उसकी नाक से एक नर और एक मादा बिल्ली का जन्म हुआ और फिर इन बिल्लियों ने चूहों की बजा डाली।